नमस्कार, मैं हूं सूरज कुमार और आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल टेक्निकल यार सूरज में। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जियो का जो डिश टीवी है जो कि मार्केट में जल्दी आ जाएगा, जल्दी लॉन्च होने वाला है, तो उसकी एक वीडियो निकल के आई है जो कि ब्रजेश जी हैं जिन्होंने अपने चैनल पे डाली हुई थी। सो क्रेडिट गोज टू ब्रजेश जी। एंड मैं इसके बारे में आज को अनबॉक्सिंग के बारे में बताऊंगा और साथ में इसको साथ में टीवी पे हम चला के भी देखेंगे कि कैसे ये वर्क करता है। तो मेरे अगर ये वीडियो पसंद आए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस लाल बटन पर क्लिक करें और साथ में दिए हुए बेल आइकन को दबाएं और टेक्नोलॉजी से जुड़ी सारी जानकारियां सीधे पाएं। फ्रेंड्स, जियो ने तो ऑलरेडी जो तहलका मचा के रखा है 4G मार्केट में, तो सारी कंपनियां जो सिम की, एयरटेल, वीडियोकॉन, जो भी कंपनियां हैं वो तो सारी मतलब उनकी हालत ख़राब है। और अब उसने क्या किया है कि अब जियो का जो डिश टीवी आने वाला है, तो मुझे लगता है कि इसने भी बुरा हाल कर देना, जो कि जियो, वीडियोकॉन, जो भी कंपनियां हैं उनका भी बहुत बुरा हाल होने वाला है, क्योंकि ये इतने सस्ते में और आपको भी इसके साथ फ्री सेवाएं बहुत सारी मिलने वाली हैं। सबसे कम रेट पे आपको ये जियो का जो डिश टीवी है वो आपको उपलब्ध होगा। तो अब तक लॉन्च हुआ नहीं है, जो कि जल्द ही लॉन्च होने वाला है। तो उसकी क्या है, उसकी हम अनबॉक्सिंग देखेंगे इस वीडियो में। तो आपको दिख रहा है सामने का ये जो जियो का जो डब्बा दिख रहा है और साथ में ये केबल दिखा रहा है। जैसे कि आप नॉर्मल केबल यूज़ करते हो वहीं केबल भी इस डिश टीवी में भी यूज किया जाएगा। तो सबसे पहले हम इस डब्बे को खोलते हैं। तो डब्बे को खोलते हैं, बॉक्स को हटाएंगे और साथ में यहाँ पे आपको दिखने लगा है जियो का जो डिश टीवी है। ये है जियो का डिश टीवी, जो कि आपको इस तरह के डब्बे में आएगा, ब्लू कलर के। एंड साथ में आपको ये पैकेट जो है ये सिलिका का होता है, जो कि फंगस वगैरह नहीं लगते हैं आपके कोई भी इक्विपमेंट में। तो सामने आपको दिख रहा है यहाँ पे एक USB पोर्ट दिख रहा है, जिसके थ्रू, ये सबसे मेन चीज़ है, जिसके थ्रू आप डोंगल यूज कर सकते हैं। आप इससे नेट के थ्रू आप स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। बैकग्राउंड में आपको दिख रहा है यहाँ पे HDMI पोर्ट दिख रहा है, यहाँ पे साथ में और भी सारे USB पोर्ट्स दिख रहे हैं पीछे बैकग्राउंड में, जिसमें आप पेन ड्राइव का भी यूज कर सकते हैं। जी हाँ, आप इसमें पेन ड्राइव लगा के आप अपनी मूवीज़ वगैरह देख सकते हैं और जो रेगुलर चीज़ें होती हैं। तो ये रहा आपको हम टीवी के सामने, टीवी से जो है LCD के साथ हम कनेक्ट करके आपको शो कर रहे हैं। तो हमने इसको पहले थोड़ा सा टाइम लेगा, तब तक हम देखते हैं। तो हमने इसको कनेक्ट करके इसको ऑन कर दिया है। फिलिप्स की टीवी है, तो थोड़ा सा ये समय लेगा क्योंकि ये स्टार्टिंग में है, ये अभी मार्केट में नहीं आई है। अभी ये केवल जो भी कस्टमर्स, जो उनके खास लोग हैं, वो इसको चेक कर रहे हैं, यानी कि ये अभी अंडर प्रोसेस में है। तो ये थोड़ा सा फर्स्ट टाइम तो ये टाइम लेगा, क्योंकि ये लॉन्चिंग में टाइम लगेगा आपको, जो कि सारे बैकअप्स कर रहे हैं, जो भी इसके प्रोग्राम्स हैं वो रन करेंगे एक साथ। तो ये देखिए आपको सामने यहाँ पे जियो का जो डिश टीवी है उसी को कनेक्ट किया हुआ है यहाँ पे टीवी के साथ। तो ये देखिए आपका जो डिश टीवी है वो चल पड़ा है जियो का। बस थोड़ा सा टाइम ले रहा है, प्रोसेसिंग में थोड़ा सा टाइम लेगा आपको। और देखिए ये यहाँ पे आपको न्यूज़ दिखा रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे चल पड़ा हुआ है। तो बहुत ही आसान है इसका यूज करना, और जैसे रेगुलर यूज करते हैं वैसे ही इसका भी यूज करना है आपको। यहाँ पे कुछ लीक्स निकल के आई हैं कि जो जियो का डिश टीवी है वो पहले 6 महीने आपको फ्री देगा, और उसके 6 महीने के बाद तो आपसे चार्जेज लिए जाएंगे। मेरे ख्याल से 180 रुपीज़ पर मंथ लगेगा, 180 रुपीज़ आपको पर मंथ लगने वाला है। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि ये 6 महीने के बाद फिर कुछ ना कुछ 2 महीने 3 महीने बढ़ाता ही रहेगा, यानी कि बाकी जो कंपनियां हैं उनका भी बुरा हाल कर देने वाला है। तो जिन लोगों ने भी अब तक रिचार्ज करा लिया है, कई बार जो भी डिश टीवी एयरटेल वाले लोग हैं, उन लोग कई बार होता है कि साल का पैकेज एक साथ डलवा देते हैं, क्योंकि वो हाफ रेट में, मतलब सस्ते में काम चल जाता है। तो उनके लिए तो प्रॉब्लम्स है, पर जिन लोगों पर मंथ वाले हैं उनके लिए अच्छा है कि आपको 450 रुपीज़ के देकर डेस्कटॉप आपको डिश टीवी का जो ये केबल है आपको मिल जाएगा। तो हम देखते हैं कब तक ये मार्केट में आता है। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। इसमें आप नेट के थ्रू नेट भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आप पेन ड्राइव लगा के अपनी स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, जो भी पेन ड्राइव में फ़ोटोज़ वीडियोज़ पड़ी हुई हैं उसको आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कलर्स टीवी का यूज हो रहा है, आपको ऑप्शंस भी दिखा देंगे हम जल्दी से। तो यहाँ पे रेडियो देखिए, रेडियो भी यूज कर सकते हैं आपको, बाकी जो भी उनमें भी मिलता है, बाकी जो टीवी चैनल्स है, पर इतने सस्ते में नहीं मिलता। सबसे मेन बात ये है, आपको जितनी भी चैनल्स मिलेंगे वो सारे के सारे HD में होंगे। तो सबसे बड़ी बात है, जो कि हमें इसके लिए HD के लिए हमें 350-400 रुपये का पैकेज देना पड़ता है बाकी एयरटेल्स, बाकी डिश टीवियों में, लेकिन इसमें आपको फ्री मिलेगा, मतलब सस्ते में मिलेगा। यहाँ पे कैचअप टीवी करके है कुछ, और यहाँ पे इंटरनेट रेडियो है, यहाँ पे वेब ऑन टीवी शो कर रहा है, DMC फीड्स वगैरह टाइप के कुछ हैं। और यहाँ पे एक्स्ट्रा में यूज कर सकते हैं आप और भी सारे इक्विपमेंट जो भी हैं। पेन ड्राइव्स का यहाँ पे शो कर रहा है, यहाँ पे आप वीडियोज़ को स्ट्रीमिंग कर सकते हैं नेट के थ्रू। तो ये आपको दिख रहा है जियो का जो डिश टीवी है वही हमने लगाया हुआ है, तो यहाँ पे आपको उसके थ्रू ही जो
सर्विसेज हैं वो हम पा रहे हैं, यानी कि टीवी पे जो भी है वो चल रही है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।